मैंने ये जुमला सुना है कि किसी शख्स ने अपने बेटे को कहा कि मेरे मरने के बाद मिलेगी तो बेटे ने कहा कि हमने हमें से तुम्हारे मरने का क्या इंतजार करते रहेंगे वालदेन के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए बच्चे करते क्यों हैं वालिद के पास इतने पैसे हैं कि जिसके बच्चे मरने के बाद करोड़ों के अकदार बनेगा अभी लाखों दिए उनको आप देखिए अगर उनको गाड़ी लेने की इजाजत नहीं है उनको स्कूटर भी नहीं लेने देते उसको जरा कपड़े भी अच्छे पहने नहीं दे रहे उसको चप्पल भी मतलब वो ऐसा लग रहा है फ़कीरों की जिंदगी गुजर रही है घर में यार दोस्तों से मांग रहा हाँ यार दोस्तों से मांग रहे अब्बा नहीं दे रहे बच्चे अब अब बच्चे मरने का इंतजार नहीं करेंगे तो क्या करेंगे अच्छा ऐसा होना कि वालिद भी गरीब है तो बच्चों को भी सबर आ जाता है बैंक अकाउंट भरे हुए हैं अब्बा की प्रॉपर्टियां खत्म नहीं हो रही और अब्बा ना खुद खर्च कर रहे हैं अच्छा वालिद साहब ने पचास साल पुरानी साठ साल पुरानी जिंदगी देखी है उनको सादगी की आदत है वो सादगी के नाम पर हर चीज़ बर्दाश्त कर रहे हैं वो चटनी रोटी खाते तो वो आज के दौर में अच्छा

तो पे खर्च करें उन्हें मक्के मदीने ले जाए हज करवाएं उम्रे करवाएं अगर अल्लाह ने दिया है खर्च करना नहीं है और क्या औलाद और ऐसी बातें कर रही है तो ये दोनों पहलू बड़े गौर तलब हैं कि बाज़ात औलाद ये मेरे हिसाब से जो गलत औलाद होती है ना जिसकी आदतें खराब होती हैं अब जिसके नशा करना है जुए खेलने उसको लाखों रुपए चाहिए वो एक रात में उड़ा देता है उसको वालिद रोक के रखता है और वो वालिद से लड़ रहा है तो औलाद गलत है लेकिन अगर वालिद औलाद पर खर्च ही नहीं कर रहा हमने देखे हैं महरोज भाई यानी हैरान हो जाते हैं बच्चों के हालात देखकर और बाप है कि खर्च ही नहीं कर रहे अकाउंट में करोड़ों रुपए हैं और औलाद को जो है वो पेट्रोल कहते अपने बनियान पहन के कारोबार किया था हम जनाब फिफ्टी पे

खेंगे, तो बच्चे आपके साथ भी वफादार रहेंगे वरना ऐसा ना हो कि आप ही के बच्चों को अपने सामने आप खो दें अब करोड़ों रुपए मेरे बैंक में पढ़े सारे बच्चे मुझसे नाराज हैं बीवी अलग नाराज है कैसे होगा क्या करना है मैंने भाई इन्हीं के लिए तो कमाया था ना तो खर्च भी तो करें इन पर बाज बाजे ज्यादा यह इत्या है कि उसकी शादी हो गई है मगर वो अपनी बीवी पर भी बाबा से पूछे बगैर एक रुपया खर्च नहीं कर सकता वो जेब में छुपा के मिठाई ला रहा है या भाई अब बीवी लाया तो मिठाई तो खिलाएगा ना उसको वो माँ कह रही मिठाई क्यों लेकर आ उसके लिए तुम्हारे तो अब्बा तो कभी नहीं लाते थे हैं अब उस जमाने में कोई चीज अगर नहीं आई है तो वो इस जमाने में भी नहीं आएगी तो ये भी माँ बाप का अलग मामला है आप अपने बच्चे को थोड़ी सी स्पेस दें अगर शादी की है तो उसकी सोजा है उसको जिंदगी के कुछ असिन लम्हा तो गुजारने दें वो एक कहाँ जा रहे हो कहाँ आ रहे हो रात को लाइट क्यों चल रही थी अरे भाई उसको अपने कमरे में वो अपनी अपनी लाइफ तो गुजारे बहुत बड़ा इशू अगर जुल्म की बात की जा रही है आपने बिल्कुल सही कहा कि हम हमेशा वालदेन के हकूक पर बात करते हैं मगर माँ बाप को भी सोचना चाहिए और फिर खर्चा भी नहीं दे रहे अब शादी करके कहा अच्छा क्योंकि बाज का बिजनेस साझा होता है अच्छा नौकरी करके आएगा ना बेटा तो चलो अपनी तनख्वाह में से निकाल के बीवी को दे देगा अब जब सारा बिजनेस ही ए, एक ही है और अब्बस ही पैसे लेने तो उसको शादी के बाद भी आपने मांगने वाला रखा है कोई फिक्स अमाउंट तो कर दें कि भाई महीने का बेटा तेरे इतने दूंगा अच्छा वो अपने बनाने वाली अमाउंट फिक्स ना करें कि जब वो उनको मिलती थी आज के जमाने के हिसाब से खुशहाल जिंदगी अपनी के अपनी हैसियत के मुताबिक कोई अमाउंट फिक्स करे थोड़े पैसे वो बचा भी सके थोड़े पैसे अपनी जोजा को भी दे के अच्छा देहर तो शोहर जो बीवी है ना उसको भी मोहताज रखा है कि वो एक एक रुपया अपनी सास से मांगेगी अपने ससुर से मांगेगी ये भी मेरे घरानों की बातें सुनी है हाँ वो वो शॉपिंग करा देंगे हाँ, वो आप उनसे बात कर शहर को कहती है मुझे कपड़े चाहिए कहानी मेरी अम्मी से बात करो मेरे अब्बू से बात करो यार आप यारोजा आपकी है। लेकिन ये ऐसा इतना घुटन वाला माहौल जब घर में होगा तो कैसे बच्चे माहौल अच्छे माहौल के साथ रहेंगे और प्यार बढ़ेगा बेशक हम वालदेन से बात तो कर रहे हैं कि वो अच्छा सलूक करें प्यार दें स्पेस दें लेकिन औलाद के लिए अर्ज यही है और शरीय भी यही कहती है कि अगरचे वालदन जुलम करें हमने उनके साथ उसने सलूक ही करना है हमने उनका अदब ही करना है कोई यह ना समझे कि जनाब आज ये बातें हुई हैं तो हम लड़ाई शुरू कर दें आस्तीनें चढ़ा लें माँ बाप का हमने हर हाल में अदब करना है